अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू मिन्हा के ज़ायके। आज हम बनाने जा रहे हैं स्पेशल चिकन बिरयानी, जो कि हमारे घर की बहुत ही मज़ेदार फेवरेट रेसिपी है। ये मेरे हस्बैंड की फरमाइश पे बनने लगी है। कह रहे थे मिन्हा की मामा आज वीकेंड है, कुछ मज़ेदार सा खिला दो, मज़ेदार सी बिरयानी खिला दो। मैंने कहा क्यों ना फिर आज बिरयानी बना ली जाए। बहुत ही मज़े की बिरयानी की रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले मैंने ऑयल ऐड किया है। मेरे पास 7 ग्लास चावल थे, तो मैंने इसमें 7 डोंगी जो है वो ऑयल की ली है। साथ ही साथ मैंने इसमें 3 से 4 मीडियम प्याज ऐड किए हैं। मीडियम प्याज ऐड करने के साथ-साथ जो मेरे पास मोटे मसाले हैं, उसमें मेरे पास सौंफ है, ज़ीरा है, 4-5 टुकड़े दालचीनी के हैं, बड़ी इलायचियाँ हैं 2-3, साथ ही साथ मेरे पास 10 से 12 काली मिर्चें हैं, 10 से 12 लौंग हैं, जो हमने इसमें ऐड कर देने हैं। साथ ही साथ अदरक लहसुन का मैंने पेस्ट ऐड कर दिया। ये बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी बिरयानी बनती है। इसका आप लोग अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और मिन्हा के ज़ायके को सब्सक्राइब कर दिया करें। अब इसमें मैं चिकन ऐड करूँगी। प्याज जो है वो पिंक सा हो गया, तो इसमें अब मैं चिकन ऐड करूँगी। इस बिरयानी में आपने बहुत ज़्यादा ब्राउन प्याज नहीं करना, बस लाइट सा पिंक करना है, हल्का सा बस, बहुत ज़्यादा नहीं करना। और साथ ही साथ इसमें मैं चिकन ऐड करने लगी हूँ। हमारे घर आज कुछ गेस्ट ने भी आना था, तो मैं तो ज़्यादा बना रही हूँ। तो ये बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बनती है बिरयानी। अब साथ ही साथ इसमें सब चिकन को ऐड करके इसको अच्छी तरह हम इस चिकन की मिक्सिंग कर लेंगे। आज हमारे घर बच्चों ने भी आना था, सिस्टर्स ने भी आना था, तो मैंने कहा क्यों ना फिर मज़ेदार सी बिरयानी बनाई जाए, बच्चों की फेवरेट। साथ ही साथ इसमें अदरक ऐड कर दिया है और हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं। इसमें आपने 7 से 8 हरी मिर्चें ऐड करनी है कट करके, और अदरक ऐड करना है। और साथ ही साथ हम मज़ेदार डालने लगे हैं चिकन बिरयानी शान का मसाला, चिकन बिरयानी मसाला। साथ ही साथ मैंने इसमें रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए थे, सूखा धनिया पाउडर ऐड किया, और इसमें मैंने रेड चिली पाउडर भी ऐड किया। ये हमारे पास है चिकन बिरयानी मसाला, तो आप भी शान का जो फ्लेवर है वो बहुत टेस्टी है, तो आप भी ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब इसको अच्छी तरीके से क्या करेंगे, हम इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। इसमें छोटी इलायचियाँ भी आपने ऐड करनी है, उनसे बहुत फ्लेवर, उनका बहुत टेस्ट आता है। और साथ ही साथ इसमें मैंने 7 से 8 जो मेरे पास टमाटर का, मैंने इसमें टमाटो पेस्ट ऐड कर दिया है। आप टमाटर कट करके भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, वो इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसकी अच्छी तरीके से हम क्या करेंगे, प्रॉपर्ली मिक्सिंग कर लेंगे। साथ ही साथ इसमें मैंने सॉल्ट भी जो है वो 2 टेबलस्पून इसमें हमने सॉल्ट ऐड करना है, वो आप हस्ब ज़रूरत ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। और इसमें इमली ऐड करनी है। इमली से जो इसका खट्टा सा टेस्ट आता है वो बहुत मज़े का आता है। इमली आपने ज़रूर ऐड करनी है। और साथ ही साथ इसमें मैंने 2 टेबलस्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है, और इसमें मैंने 2 टेबलस्पून ज़ीरा ऐड करके मैंने इसमें 7 ग्लास के अकॉर्डिंग पानी ऐड कर लिया था। मैंने इसमें अब 7 ग्लास चावल थे, तो मैंने इसमें 11 ग्लास पानी ऐड किया है। और अब इसमें मैं चावल भी फिर मैंने ऐड कर दिया, पानी पकने लग गया, और पानी अब मैंने सारा ड्राई कर लिया है। आप लोगों ने भी इस तरह से ड्राई कर लेना है पानी। फिर दम लगाते वक्त आपने फूड कलर ऐड करना है पानी में मिक्स करके। साथ ही साथ हरा धनिया ऐड कर देना है, गरम मसाला इसमें आपने स्प्रिंकल करना है, ज़ीरा स्प्रिंकल करना है, और दम पे रख देना है। हमारी मज़ेदार सी बिरयानी रेडी हो चुकी है। हमारे घर तो सबको बहुत पसंद आई, बच्चों को, बड़ों को, मिन्हा के पापा को, सबको बहुत पसंद आई, सब उंगलियां चाटते रह गए। आप भी ट्राई करें, आप भी बनाएं मज़े की बिरयानी। मिन्हा के जायके को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मिन्हा के जायके को। हमारी बिरयानी तो बहुत यमी, फुल ऑफ फ्लेवर्स, बहुत टेस्टी बनी। अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।